नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल टुंडी टेक में। दोस्तों आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेकर के आया हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका पंखा आवाज़ कर रहा है और चलते चलते वह जाम हो रहा है तो मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में कि आप उसे घर बैठे ही अपने बहुत ही आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में जो बेल का आइकन है दोस्तों उसे भी दबाना ना भूलें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। चलिए दोस्तों अब आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपका पंखा आवाज़ कर रहा है और चलते चलते जाम हो रहा है कि आप अपने पंखे को घर पर ही कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों क्या होता है कि इसमें पंखे में दो बैरिंग होते हैं, एक ऊपर और एक नीचे। दोस्तों जब ये पंखा बहुत ज़्यादा चलता है, लगभग 24 घंटे पंखे का गर्मी में यूज किया जाता है, तो उससे क्या होता है दोस्तों जो बैरिंग होते हैं उनके अंदर ग्रीस होती है और वो ग्रीस ज़्यादा चलने की वजह से जल जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों आपका पंखा आवाज़ करने लगता है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि आप अपने घर बैठे ही अपने पंखे में ग्रीस कैसे कर सकते हैं, ग्रीस करके आप उसकी आवाज़ को कैसे दूर कर सकते हैं। दोस्तों आपके सामने ये पंखा है, आज मैं इसी में आपको ये जो बैरिंग है उनमें ग्रीस करके आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने पंखे के बैरिंग में ग्रीस कैसे कर सकते हैं और उसकी आवाज़ को दूर कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अब हम इसे सबसे पहले खोल लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम अपनी इसकी पंखे की पंखड़ियाँ खोल लेते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो पेच पंखड़ी के हैं आपको वापस पंखे में लगा देना है ताकि ये आपसे खोए नहीं, कोई पेच आपसे मिस ना हो जाए। अब दोस्तों जो इस पंखे के 3 पेच हैं मेन, आप उन्हें खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों हमारा पंखा खुल चुका है। दोस्तों आपको जो भी कुछ भी आपके पंखे में लगा हुआ है आपको उसे बहुत ही सावधानी से बाहर निकाल कर रख देना है। ये आपका स्प्रिंग है, इसमें से इस स्प्रिंग को निकाल दीजिए। ये देखिए दोस्तों ये पंखा बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। देखिए यहाँ पर ये जो इसका ग्रीस है काली हुई पड़ी है, इसकी जो बैरिंग है दोस्तों वो काली हो रही है, इसका जो ग्रीस है वो बिल्कुल जल चुका है। दोस्तों एक ज़रूरी बात आपको मैं और बता दूं कि जो पंखा होता है वो ज़्यादातर जो नीचे का बैरिंग होता है उसी की वजह से आवाज़ करता है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब छोटा सा पेचकस लेकर के इसकी जो कैप है उसे उतार लेंगे। जो बैरिंग की कैप है दोस्तों उसे उतार लेंगे। ये देखिए दोस्तों ये बैरिंग की कैप उतर गई है। ये देखिए दोस्तों ये बैरिंग बिल्कुल काला हो रहा है, ये देखिए जाम हो रहा है। अब दोस्तों आपको इसे साफ करने के लिए मिट्टी का तेल, केरोसिन ऑयल, या अगर आपके पास मिट्टी का तेल नहीं है तो आप थोड़ा सा पेट्रोल लेकर भी इसे साफ कर सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ आप कैसे साफ करेंगे इसे। दोस्तों आपको थोड़ा सा पेट्रोल ले लेना है और इसमें डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक ख़राब टूथब्रश, ये तो दोस्तों सभी के घर में लगभग आप मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक ख़राब टूथब्रश लेना है और उससे आपको अपने बैरिंग को साफ करना है ऐसे। दोस्तों ये देखिए ये बैरिंग बिल्कुल साफ़ हो गया है, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल काला हो रहा था, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें पेट्रोल डाला, मिट्टी का तेल नहीं है मेरे पास इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पेट्रोल डाला और उससे इसे साफ़ कर दिया है।
दोस्तों आपको इस बैरिंग को अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। दोस्तों ये बैरिंग अब बिल्कुल फ्री हो गया है, बहुत ही आसानी से इसमें घूम रहा है। अब इसमें जो ख़राब ऑयल है उसे हमें नीचे गिरा देना है। दोस्तों जब ये बैरिंग साफ़ हो जाएगा, दोस्तों इस बैरिंग को साफ़ करने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक अच्छा सा थोड़ा सा ग्रीस लेना है। दोस्तों आपको थोड़ा सा ग्रीस लेना है, लेकिन ग्रीस दोस्तों अच्छा होना चाहिए। अब उसको आपको इस बैरिंग के ऊपर लगा देना है। ये देखिए ऐसे लगा देना है इसमें अंगुली से। आपको ऐसे इसके अंदर ग्रीस को भर देना है बैरिंग के अंदर। दोस्तों मैंने इसके अंदर अच्छी तरीके से ग्रीस लगा दिया है बैरिंग के अंदर। अब दोस्तों आपको क्या करना है, जो आपने कैप निकाली थी ये बैरिंग के ऊपर से, आपको इसे वापस लगा देना है। अब ये दोस्तों मैंने जो कैप निकाली थी बैरिंग के ऊपर से, मैंने वापस लगा दिया है उसे। दोस्तों बैरिंग के ऊपर एक स्प्रिंग होता है, आपको इस स्प्रिंग को ज़रूर लगाना है। बैरिंग के ऊपर दोस्तों ये स्प्रिंग होता है, यहाँ पर इसमें लगा होता है ये। अब आपको इसे पेट्रोल से अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। और जहाँ पर दोस्तों ये बैरिंग लगता है, आपको इसे भी साफ़ कर लेना है। हमारा जो दूसरा बैरिंग है, जो ऊपर वाला बैरिंग है, वो अभी सही है, ये कोई दिक्कत नहीं है, इसकी वजह से हमें कोई परेशानी नहीं आ रही है, आवाज़ नहीं कर रहा है। जो आवाज़ कर रहा था दोस्तों वो नीचे वाला बैरिंग कर रहा था, इसीलिए मैंने उसमें साफ़ करने के बाद उसमें ग्रीस कर दिया है। इसलिए हमें ऊपर वाला खोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमें से ऊपर वाले में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ से इसे खोल लेना है, इसे निकाल देना है। उसके बाद ये कैप ऊपर निकल जाएगी। उसके बाद आप आसानी से दूसरे बैरिंग को भी साफ़ करके उसमें ग्रीस कर सकते हैं ऐसे ही। और दोस्तों आपको ये जो इसका स्प्रिंग है, इसमें लगा देना है थोड़ा सा ग्रीस। आपको ये स्प्रिंग आपको यहाँ पर लगा देना है। दोस्तों हमने इसका बैरिंग साफ़ करने के बाद इसमें ग्रीस कर डाल दिया है। अब हम इसे वापस बंद कर देते हैं। अब दोस्तों हम इसे वापस बंद कर देते हैं, इसके पेंच वापस लगा करके इसे बंद कर देते हैं। अब दोस्तों हमारा पंखा तैयार है बिल्कुल ग्रीस होने के बाद। देखिए दोस्तों बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है किसी तरीके की। दोस्तों अगर आज आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो बेल का आइकन है दोस्तों उसे भी दबाना ना भूलें, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों।